कई लोग मुझसे पूछते हैं कि आपने ये डॉग कितने का खरीदा, तो उन सब को मैं आज जवाब देना चाहता हूँ। क्या लगता है आपको इस प्यारे से चेहरे की क्या कीमत होनी चाहिए? क्या कीमत होनी चाहिए इसकी जिंदगी भर की लॉयल्टी की? कितने पैसे देने चाहिए इसके सेल्फलेस और अनकंडीशनल लव के? इसकी पूरी जिंदगी जो इसने मेरे नाम कर दी है, कितने में खरीदी जा सकती है? क्या प्राइस लगाऊं मैं इसका जो मुझे कभी डिप्रेशन में नहीं जाने देता, जो मुझे कभी अकेला महसूस नहीं होने देता, जो तब भी मेरे साथ खड़ा रहता है जब शायद कोई भी खड़ा नहीं रहता, जो सिर्फ इतना ही चाहता है कि मैं उसके साथ रहूं। आज मैं अगर इसकी कीमत लगाने की सोचूं तो शायद मेरी जिंदगी